जय हिंद, स्वागत है आप सबका CNCCTV न्यूज में। मैं उधारा शर्मा आपके साथ। गुजरात के कच्छ जिले के पूर्व क्षेत्र में भारी बारिश हुई है। पिछले 36 घंटे में 4 तहसील में करीबन 25 से 30 इंच बारिश गिरी है। सबसे ज्यादा गांधीधाम में 7 से 8 इंच बारिश हुई है। वहीं बागड़ के रापर और भचाऊ में भी 7-7 इंच बारिश हुई है। तो एक तरफ ऐतिहासिक शहर अंजार में भी 5 इंच बारिश हुई है। अच्छी बारिश के चलते सूखे की समस्या से पीड़ित कच्छ जिले को राहत मिली है। गांधीधाम में भारी बारिश के चलते बाजारों में पानी भर गया और शहर के कई निचले इलाकों में पानी भरा है। अच्छी बारिश से स्थानीय लोग और किसानों में खुशी का माहौल है। कच्छ से संवाददाता कौशिक छाया की यह खास रिपोर्ट।